I think it's very, very exciting. I think it's nice to recognize fashion and style, especially I think in the film world. I think when it comes to fashion and film, I think fashion is a very important part of film. So it's nice to recognize that. And of course, red carpet ke liye, I think the kind of effort that we put in, it's nice to be recognized for that. And especially I think for women, I think we love dressing up. We love getting ready, and when you get acknowledged for that, it's always a nice feeling. Thank you. It's just fun. It's a Lebanese designer, and I just wanted to wear something that was bright and fun and colorful, and that's it. I think to watch the movie and Gully Boy, and my parents are going to be in town, so I think spend the day with my parents. Right now I can't say anything. I can just say that we've already started prep. In fact, since yesterday we've started prep, and we start filming next month. That's all I can tell you for now. I think जो भी rules हैं वो जो मैं खुद follow करती थी अपने लिए मैं चाहती हूँ कि वो भी follow करें not out of this thing but I think more out of discipline because I think the more successful you get and the more busy you get you tend to forget taking care of yourself. And so I think for me it's important, to get enough sleep, to eat well. So it's for all the right reasons. Thank you. हेलो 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 ठीक आप कैसे हो एक्साइटिंग है क्योंकि यू नो आई थिंक एवरीवन मेक्स द एफर्ट टू ड्रेस अप फॉर टुनाइट इट इज स्पेशल फिल्म फेयर वैसे भी स्पेशल है फिल्म फेयर वैसे भी स्पेशल है और आज की रात तो सब ज़्यादा ही सच दच के आते हैं आई थिंक द स्टाइल कोशंट इज़ वेरी वेरी हाई सो इट्स नाइस द डिज़ाइनर स्वा और डिफरेंट है मतलब मेरे स्टाइल के इर्द गिर्द है आई लाइक मिनिमलिस्टिक स्टाफ आई लाइक ब्लैक अलॉट और आई जस्ट थिंक इट्स क्लासिक नहीं आई होप सिद्धार्थ कुछ कर रहे हों मेरे लिए नहीं NTR 22nd फरवरी को रिलीज हो रही है पार्ट टू एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट पहले पार्ट के लिए मुझे काफ़ी प्रेज मिला है आई होप द सेकेंड पार्ट इज एन्जॉयड बाई एवरी वन या थैंक यू Thank you.
राइट में मैम आपके सामने It's all about being stylish tonight and being fashionable. So this is what Anisha Jain, who styles me, has put on me, and yeah, I'm feeling cool. I'm having fun. And people excited to get the Filmfare Glamour and Style Award. It's fun being at these places because you meet all your friends, you meet people that you worked with, and you know, Filmfare is very prestigious. It's always a pleasure to be here. It's always a pleasure to participate, and yeah, it's fun. We're usually very spontaneous, me and Meera. हम लोगों को last minute जो भी करने का मन करता है वही करते हैं. I mean, there's all obviously kids, and we have to make sure that they are priority. So I don't know, there are no plans. We'll see what we want to do. I'm having a great time. I think Kabir Singh is a very special film. Arjun Reddy was an amazing film. And it's you know, it's very stressful making a remake of a film that has been loved so much. बहुत ही iconic film है.
बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत चैलेंजिंग रोल है, एंड आई एम रियली एक्साइटेड टू शेयर इट विद पीपल. वी आर डन विद 70% ऑफ द फिल्म, इट्स आउट ऑन द 21st ऑफ जून, सो वी आर ऑल सुपर एक्साइटेड. थैंक यू. आप यकीन नहीं मानोगे, ये मेरा पहला फिल्म फेयर ग्लैमर एंड स्टाइल अवार्ड्स है, तो मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ. और बहुत समय के बाद मुझे टाइम मिला कि मैं आऊँ और अटेंड कर पाऊँ, तो आई एम रियली हैप्पी टू बी हियर. आई एम वेयरिंग जूलियन मैकडोनल्ड एंड आई हैव बीन स्टाइल्ड बाय मोहित. सो हाँ, अच्छा लगा. आई थिंक ये पहली बार ऐसा हुआ है 10 साल में कि वो होंगे नहीं यहाँ पे, वो मायामी में है, तो ख़राब लग रहा है मुझे. लेकिन हम प्यार को हर रोज़ सेलिब्रेट करते हैं, हम वैलेंटाइंस डे के इंतज़ार में. हाँ, हर रोज़ 1 मिलियन इंक्रीज़ हो जाता है, तो मैं काफ़ी वैसे सरप्राइज भी हूँ, लेकिन बहुत गर्व भी महसूस कर रही हूँ कि एक और टैलेंट है मेरे पति में, और एक अच्छा टैलेंट है, तो आई फील वेरी प्राउड. अरे पता नहीं, अभी म्यूज़िक कंपनी शुरू की है उन्होंने, तो लेट्स सी व्हाट ही डज. हाँ जी, अरे बहुत अच्छा लगता है, मैं तो बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ इनका. तो जब इन्होंने अभी डायलॉग बोला, मेरे लिए बहुत बड़े ऑनर की बात है. एंड शी इज़ ऑलवेज बीन वेरी सपोर्टिव एंड एनकरेजिंग, तो बहुत अच्छा लग रहा है. जितना प्यार मिल रहा है बहुत अच्छा लग रहा है. तो जोश हाई है सर. हाँ जी, थैंक यू. अच्छा लगता है, हमेशा फिल्म फेयर एक मतलब फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक परिवार की तरह है, एंड जब भी इनका एक इवेंट होता है तो अच्छा ही लगता है आके सबको मिलना और ये सेलिब्रेशन का पार्ट होना, तो अच्छी बात है. और मैं बहुत खुश हूँ कि इसका हिस्सा बन पा रहा हूँ. हाँ जी, देखिए मुझे स्टाइल के बारे में ज़्यादा ज्ञान नहीं है, मेरी स्टाइलिस्ट हैं अमनदीप कौर, उन्होंने ये गौरव गुप्ता का सूट है वो पहनवाया है, मैं पहन लिया आ गया हूँ. अभी तो एक आया है, बाकी काम चल रहा है, तो बाकी देखते हैं कब कहाँ कैसे आता है.
हेलो जी, बहुत एक्साइटेड हूँ मैं आज ये बहुत ही खूबसूरत ड्रेस पहन के आई हूँ, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और सब लोग को मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ जी। क्या बताओ ड्रेस के बारे में, यही कह सकती हूँ कि आपको ये ड्रेस बहुत स्टाइलिश लगी तो मैं बहुत खुश हूँ। और एक्चुअली मैं खाना दबा के आई हूँ इसलिए थोड़ी कॉन्शियस हूँ, लेकिन उसके अलावा मैं बहुत खुश हूँ ये ड्रेस पहन के। ये शाइनी है जो कि मेरी फेवरेट चीज़ है कपड़ों में, तो हाँ मैं बहुत कॉन्फिडेंट फील कर रही हूँ उस ड्रेस में। मैं क्यों करूँ प्लान, बाकी लोगों को करना चाहिए प्लान मेरे लिए वैलेंटाइंस डे के लिए। जिसको भी करना है कर सकता है, आप भी कर सकते हैं प्लान, आप सब दर्शकों भी कर सकते हैं प्लान मेरे लिए, मुझे स्पेशल फील कराई है। थैंक यू रियली। इस एक्टर को हग करने की इच्छा, किसको हग करूं मैं? कायोजी ईरानी, वो बहुत ही क्यूट है तो मुझे उनको हग करने का मन कर रहा है। देखिए मैं आपसे झूठ नहीं बोलना चाहती तो मैं कुछ नहीं बोलूँगी, ठीक है? ठीक है, सॉरी। हेलो, कैसे हैं आप? बुला लें यानी, वो तो बोल चुकी है ना मेरे ख्याल से। हमें बुलाया गया है अंदर इसलिए, शो शुरू होने वाला है। जी मेरे ख्याल से स्टाइल एक ऐसी चीज़ है जिससे आप कॉन्स्टेंटली इंस्पिरेशन लेते रहते हैं। स्टाइल की सीख कभी रुकती नहीं है, तालीम कभी रुकती नहीं है। सो इट्स आई मीन इट्स ऑलवेज कूल टू टेक इंस्पिरेशन फ्रॉम पीपल। सो आई मीन इट्स नाइस टू हैव अ नाइट। अच्छा सॉरी, आपकी तरफ देखना है। ओके, वी लुक एट द कैमरा। कौन से कैमरा की तरफ? I think it's great that we're coming together and celebrating style and personal style. So yeah, I mean I'm excited. वो तो वैलेंटाइन को पता होगा, आपको कैसे बता दूँ? क्यों आप चाहते हैं? You want the dope on Valentine? जिस दिन आप मेरे वैलेंटाइन बनेंगे उस दिन आपको पता चलेगा मैं कैसे वैलेंटाइंस डे निभाता हूँ। जी जल्द होगा। सॉरी, एक्शन रोमांटिक पूछ रहे हैं। ये सारी डिटेल्स आपको उसके साथ में ही मिल जाएंगी। मैं एक वजह से रुका हुआ हूँ, कायदे से अच्छे से करेंगे अनाउंसमेंट जब करेंगे, लेकिन जल्द आई कैन टेल यू दैट फॉर श्योर कि जल्द मैं करूँ। यार ब्यूटीफुल और नॉट ब्यूटीफुल आई डोंट नो, आई हैव ऑलवेज बीन सेव्ड बाय पीपल हु हैव बीन काइंड एनफ टू स्टाइल मी। आज अमनदीप कौर करके देयर इज अ लवली स्टाइलिस्ट हु इज हेल्प मी आउट। बहुत ही लास्ट मिनट में उन्होंने मेरी मदद की विद दिस सूट बिकॉज आई डोंट रियली ओन अ लॉट ऑफ फॉर्मल वेयर। सो या आई वोंट बी एबल टू टेल यू व्हाट ब्रांड इट इज एंड स्टफ बिकॉज़ आई एम वेरी नर्वस। हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं। मेरी तरफ से सारे दर्शकों को वेरी हैप्पी वैलेंटाइंस डे एंड हैव अ ब्यूटीफुल स्वीट डे एंड सेलिब्रेटेड विद योर लव्ड वंस। नहीं देखा।
बड़े दिनों बाद मुलाकात हुई आपसे, इतने आप शांत से क्यों बैठे हैं? बहुत ही एक्साइटेड होते हैं। मिस्टर ईशान खट्टर इंटरव्यू दे रहे हैं यहाँ पर। हेलो, चमकी हो गए, वेरी चमकी आप टुडे। हाँ जी, बहुत ही एक्साइटेड होती हूँ क्योंकि सब दोस्तों से भी मुलाकात हो जाती है एंड इट्स ऑलवेज अ फन इवनिंग। जी, एक बहुत ही कंफर्टेबल सूट है इसीलिए मैंने इसको पहना है। कंफर्ट मेरे सबसे ज़्यादा मायने रखता है व्हेन इट कम्स टू ड्रेसिंग अप। और ये है ध्रुव कपूर का डिज़ाइन एंड आई एम रियली हैप्पी टू वेयर इट, स्टाइल बाय मोहित राय। स्पेसिफिक प्लानिंग तब होती है भैया जब कोई लाइफ में हो आपके, जब नहीं होता तो मतलब बड़ी सैड लाइफ होती है, सैड डे होता है। हाँ, सो व्हेन आई फाइंड अ वैलेंटाइन तब मैं प्लानिंग करूँगी। इलेक्शन भी आ रहा है, लोकसभा इलेक्शन आने वाला है, तो हम आपको देखेंगे आपकी डैडी की पार्टी को प्रचार प्रसार करते हुए, हम ऐसा देखेंगे। आपने आज तक देखा है कहाँ? नहीं नहीं, आई एम नॉट इन टू पॉलिटिक्स इन एनी वे, बट यस पूछिए। थैंक यू एंड गुड नाइट। जी, वैलेंटाइन डे विश, हैप्पी वैलेंटाइंस डे यार टू ऑल द गाइज हु आर सेलिब्रेटिंग एंड टू ऑल द सिंगल वंस लाइक मी एज वेल। सॉरी, कितनी एक्साइटेड हूँ मैं, ये एक्साइटमेंट दिख रहा है आपको मेरे चेहरे पे? बहुत दिख रहा है ना, इतने ही एक्साइटेड हूँ मैं। ओके, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग मी ब्यूटिफुल। आई डीपली अप्रिशिएट इट, आई डू थिंक आई एम ब्यूटिफुल टुडे।
glam and style, so super glamorous and super stylish. क्या देखा मेरा ये लो ओह आई थॉट ये आई वाज वंडरिंग आई सेड आई डोंट लुक चाइनीज यस आई ट्राइड टू लुक डिफरेंट फोटो शूट्स सो या दैट वाज अ वॉरियर प्रिंसेस इन अ चाइनीज अवतार सो या दैट वाज फन विद द बो एंड द एरोस कमांडो 3 नो वी स्टिल ऑन Well, red carpet hai, so you have to be stylish and glamorous. And today I've done a look that's inspired by Zina Taman. I think our yesteryear divas were very stylish and really glamorous. I'm also doing a period film right now, so I'm a little inspired by. That's why the long hair and the polka dots. I'm still in that zone, I think, because we were shooting that. I'm wearing Dolly J, and yeah, I thought the red lips would give a hint of glam to the monochrome outfit. Yes. Forward to all the great people I'm gonna see here. This is my first time I'm coming to Filmfare Style Awards, and I'm really excited. So I hope I'm looking okay. See, the style for me, style has very different thing, because for me the style is more about your comfort level. So I think it's every body type is different. So I think it all depends like how you carry yourself. For me, the glamour and style is like completely different thing. So I always wear what compliment my body. So I think you should always style or dress up according to your body type, and you should know how to carry yourself and keep a smile on your face. That's it. Sorry. My beautiful attire, yes. This is the again. I'm trying them. This is Habachi. I'm trying them first time, and I think I'm really happy with outfit. So everyone is saying I'm looking fine. So I'm really excited to look for that great evening. Thank you. 2019 seems like a very busy year for me. I'm starting 2 more Bollywood projects from April, and unfortunately I cannot announce them as of now. I'm just waiting for them to announce, and then definitely I'll speak about it. Thank you. Thank you. Hi. I'm good. How are you? I'm very excited. It's my first Filmfare Glamour and Style Awards, and I'm excited to be a part of it, see it. So yeah, looking forward to the night. हमारे प्रोफेशन में तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है. अगर पसंद नहीं है तो भी करना पड़ता है. But I personally like. कुछ कह रहे हो? अच्छा अपने अच्छा. I like style. I like dressing up. I like exploring the new trends. I like exploring newer things, basically. So so yeah, I like it. And you know, today is hug day. Hug day. ऐसा hug day होता है मुझे मुझे सिर्फ rose day और Valentine day और chocolate day मालूम है. Today is hug day. Oh, that is new information to me. Okay, so this is your 2019 project. I'm working on a Telugu film right now, and in talks for a couple of Hindi projects, all of which you'll hear about very soon. So, yeah. I'm wearing this amazing gown by Gauri and Nenika, and yeah, it's beautiful. Thank you. Thank you. Wait.
Filmfare Glamour and Style Award is very entertaining. You get to see people with beautiful dresses and they look amazing. So I'm looking forward for this and I'm sure Filmfare is going to put up a great show as always. Being an actor, glamorous, stylish lagna bahut important hai kyunki humse bahut sare log hai jo inspired hote hai. So it is very important, yes. Jai Mata Di. No, we are going to start the shooting from next month. We are waiting because it was very cold in UP as we'll be shooting in the UP. So we'll be starting from next month. I'm very, very excited to do something very different which I haven't done before. Thank you. Thank you so much. Hello. Welcome back.
आई थिंक फिल्म फेयर हमेशा बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट रहा है हमारी सबकी जर्नी का. मैं बचपन से फिल्म फेयर देखती आ रही हूँ एंड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस थिंग इट्स वेरी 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 आई फील वेरी ऑनर टू बी हियर और आई एम ग्लैड दैट आई एम पार्ट ऑफ फिल्म फेयर. मुझे लगता है ग्लैमर और स्टाइल आपके अंदर होता है कहीं ना कहीं. सो आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. वो आपके अंदर की चीज़ है. कपड़े बस आपको थोड़ा और निखार कर चीज़ें दिखा देते हैं. सो आई थिंक जो जिसके अंदर है वो निकल कर आ जाता है. तो ग्लैमर और फैशन वही है जो आप जिसमें कॉन्फिडेंट फील करते हो जो आप पहनो. दिस इज द लेबल आई एम वेरिंग इज RC and I'm really happy and very excited. It's like a bottle green color embroidered jo emerald green color ka costume hai and I hope I'm looking good. I'm happy that people have loved my character, loved me as Ankita Lokhande and it's good to be a part of new world. Bilkul abhi film fair mein main bhi announce. Thank you. I'm expecting a lot of things when it comes to style and glamour. I think this red carpet is the best place to be at. Style plus glamour. You see the best of the style, best of the glamour people. So I think this is the best place to be in right now and I'm here. I'm looking forward to the evening. Yeah, this the whole look is styled by one of the friends, Shivani, and actually the shirt is my from the personal collection. I picked it when I was in Dubai. So I picked it from Dubai and really loved it. I loved the combination. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thanks. Hi. Hi, hi, how are you? Good, how are you? Okay, Manuji. Ji. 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 वेल बहुत एक्साइटेड हूँ. मैं पहली बार आई हूँ. लास्ट टाइम व्हेन फिल्म फेयर हैपेंड आई कुडंट अटेंड. आई वाज ट्रैवलिंग एंड शूटिंग. सो दैट्स व्हाई आई एम इवन मोर एक्साइटेड बिकॉज इट्स माय फर्स्ट टाइम एंड आई एम एक्साइटेड अबाउट एवरीथिंग. आई जस्ट वांट टू गो इनसाइड सी व्हाट हैपेंस. हु विंस द अवार्ड. क्लैप फॉर एवरीबडी एंड बी हैप्पी फॉर एवरीवन. सो या I think more than Moni, it's because like I'm talking about me in a third person, but हमारे profession की वजह से एक बहुत important part हो जाता है. It becomes like an extension of your personality. But thankfully nowadays we all have stylists to work on us and make us look good. So yeah, we are sorted there. Well, thank you. It's an outfit by this New York designer called Rima Akra. And Ankita has styled it. Nahi, sirf teen films release ho rahi hain aur bahut excited hu. Also because ye sari releases hain, I can be a little patient and wait to choose my next script. So I'm being slightly laid back and I hope something right and something very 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 good comes up. Really, I don't believe in days.
No, but a big fat free hug to everyone. And Valentine's Day is just coming, 14th of Feb. Yeah. Specific plan? Zero plan. Zero zilch. I'll read my book. I'll drink my coffee and be under my chandelier and read my book. That's the plan. Thank you. Thank you. Glamorous people, including me. Filmfare is always very, very special. This is my first time Filmfare attending Filmfare Glamour Awards, and I'm really excited. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. I'm wearing Rippy Sethi today. This is one of my favorite color, yellow. So, and I think yellow is very glam if you. You know, team it up nicely. So yeah, that's it. यार मैं पैदा ही ऐसी हुई हूँ. Important क्या है? Hug day. You want a hug from me? Come. Come, I'll give you a hug. Come. It's a hug day. Come on. Thank you, जी. Thank you so much. Not as yet. I don't know. James will make some plan, I guess. I like surprises, so yeah. Yeah, I don't want to assume something. And 2019 project was G. इस साल बहुत प्लान है फिल्में करने का वेब सीरीज करने का I'm just doing this film called Bypass Road with Neel Nitin Mukesh जो अभी हम इसकी शूट शुरू कर चुके हैं. I'm very excited about that. It's the first time I'm doing thriller, so I'm excited. And baki aage ek web series hai after this, and then there is a reality show which I'm contemplating yet. Yeah. Thank you. Thank you. ये आपका mic ना गिर जाएगा. See what everyone's wearing. I'm not used to wearing such jazzy clothes. I'm usually a black shirt, black pant kind of guy. So, looking forward to seeing what everyone's wearing. Yeah, lots of fun, lots of exciting looks, I think, because it's glamour and style.
And yeah, just a good evening. Yeah. ट्रेन जी नोटबुक हमने एक से देखी भरा है, दोनों साथ में भरा है, तो ट्रेलर ये हफ्ते इंशाल्लाह आ जाएगा. तो वी डोंट नो व्हाट वी कैन से, वी नॉट अलाउड टू से मच राइट नाउ, बट वी वेरी एक्साइटेड एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू यू गाइस टू सी द ट्रेलर. वेरी एक्साइटेड एंड होपिंग दैट एवरीबडी लव्स द ट्रेलर बिकॉज इट्स आवर डेब्यू एंड बहुत एक्साइटमेंट नर्वसनेस है. लेकिन इट्स अ गुड जर्नी, इट्स अ हैप्पी स्पेस. ये एक रोमांटिक कॉमेडी है, ज़्यादा रोमांस है और जो यूजुअली SKF फिल्म से एक्सपेक्टेड है उससे थोड़ा हटके है. इतने ज़्यादा बॉडी शॉट्स नहीं और आई ऑल्सो फील कि हमारे जो किरदार है जो हम लोग प्ले कर रहे हैं वो हम दोनों से पर्सनली काफ़ी मेच्योर हैं. बिल्कुल ऑपोजिट है, बिल्कुल ऑपोजिट हमारे कैरेक्टर. सो दैट वाज फन एक्चुअली, दैट्स अ गुड थिंग टू प्रिपेयर फॉर सच अ रोल वेयर इट्स नॉट लाइक यू. दैट इज़ वन थिंग दैट आई कैन टेल यू दैट हाँ, हम दोनों फिल्म में काफ़ी मेच्योर हैं जो हम पर्सनली नहीं हैं. तो बहुत हर चीज़ को लेके टिप्स दिए उन्होंने और पूरी पिक्चर को सुपरवाइज किया उन्होंने, स्क्रिप्ट लेवल से लेकर हमारी परफॉर्मेंसेस को लेकर बहुत कुछ. आई मीन ही इज ऑलवेज बीन, आई थिंक सलमान सर एडवाइस इज मोर अबाउट बीइंग अ रिस्पेक्टफुल एंड अ गुड ह्यूमन बीइंग. यू विल सेल्डम फाइंड हिम टॉक अबाउट एक्टिंग एंड ऑल दैट. ही विल ऑलवेज से कि सबकी इज्जत करो, बड़ों का आदर करो और अच्छा काम करो, वर्क हार्ड, लॉयल्टी, रिस्पेक्ट, ये सब सिखाया उन्होंने. अनाउंसमेंट डे ऑफ व्हाट द रिलीज डेट इज आउट हो गया ना, 29 मार्च हो गया. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. I'm looking forward to the whole night actually. It's going to be something different this year, so looking forward to another lovely year of Filmfare Glam and Style Awards. I'm sorry? Zaruri hai. जो अंदर है वो बाहर डेफिनेटली होना चाहिए. यू शुड ब्रिंग योर ओन स्टाइल टू द टेबल, वॉट एवर यू कम्फर्टेबल इन एंड बी एबल टू शो योर ट्रू सेल्फ. दैट इज़ वॉट स्टाइल इज एंड दैट बींग योर ट्रू सेल्फ इज वॉट स्टाइल इज टू मी एंड दैट्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट. थैंक यू. आई थॉट आई डू समथिंग डिफरेंट दिस ईयर, सो थैंक यू. दो So a film, a short film of mine called Joyride released on Boot on the 8th of Feb. I have a Tamil film coming up called Kadaram Kondan. As of right now I have those to share, but hopefully through the year goes by I should be able to share more. Yeah. Every day is a day of love, so why not celebrate it every day? Yes. Thank you. Hi. Thank you.
More of style, more of fashion, and a great evening. What I'm wearing? So I'm wearing Nikita Dandan's outfit, and I love it because purple is in, and it's the new color, so I'm happy. Yes, of course, and I will be making the announcement soon. Thank you. Style Awards 2019, and yes, as we all know, that Bollywood actors always put their most fashionable foot forward towards this award ceremony. So I'm really delighted to be here, and it's a privilege. So I can't thank Filmfare enough. Glamorous or stylish dikhna mere liye nahi, but I believe ki sabhi actors ke liye bahut hi zyada zaruri hai, because it's a part and parcel of our profession aur is karke. You know, Pagal Panti ke liye kitne excited hai aap, jaldi shooting start, shooting pe aap jaane wali hain, pehle bhi humne baat ki thi, lekin jaise jaise day nazdeek aata hai
पागलपंथी के लिए बहुत ज़्यादा उत्साहित हूँ और स्पेशली वर्किंग विद जॉन. मैं उनके साथ फर्स्ट टाइम आई बी वर्किंग विद जॉन अब्राहम एंड स्पेशली वर्किंग विद माई फेवरेट डायरेक्टर अनीस बज्मी इज़ अ ट्रीट ऑल टुगेदर. सो आई रियली कांट वेट टू गो बैक टू लंदन. इन फैक्ट हमारी मूवी की शूटिंग अभी ही स्टार्ट होने वाली है आफ्टर टू डेज. वैलेंटाइंस डे स्पेशली आज जैसे हग डे है तो आई लाइक टू गिव हग टू ऑल द मेंबर्स ऑफ मीडिया एंड टुमारोज़ किस डे तो मैंने आज ऑलरेडी किस दे चुका है और कल वैलेंटाइंस डे है तो सभी व्यूअर्स को आई लाइक टू विश अ वेरी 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 हैप्पी वैलेंटाइंस डे. थैंक यू सो मच. I need to get backstage, guys. हाँ आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ. पहली बार फिल्म फेयर ग्लैमरॉल स्टाइल अवार्ड्स को मैं होस्ट कर रही हूँ. सो इट्स अ बिग नाइट. आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी हियर. स्क्रिप्ट थोड़ा सा नॉटी है जितना होना चाहिए. मस्ती भरा है और बहुत सारे अच्छे विनर्स हैं आज. तो ऑफकोर्स फिल्म फेयर है तो इससे कोई ग्लैमरस चीज़ हो ही नहीं सकती. एक्चुअली अनाउंसमेंट्स मैं नहीं, कोई और करेगा, लेकिन उसका जो बिल्डअप है और जो बाकी सारी गपशप है वो मुझसे ही होगी. बट येस एक्चुअली आई एम वेरी ऑनर्ड टू बी अनाउंसिंग वन स्पेशल अवार्ड टुनाइट एंड दैट इज फॉर द ब्यूटीफुल काजोल एंड दैट विल बी वंडरफुल. ओह इसके अलावा द आइकॉनिक रेखा जी, आई गेट टू अनाउंस हर अवार्ड इज वेल विच इज वेरी स्पेशल. मैं रेखा जी की बहुत बड़ी फैन हूँ एंड इट्स अ ह्यूज ऑनर. वेल टुनाइट कहते हैं इंग्लिश में गो बिग और गो होम. तो दिस इज़ फुल्ली ब्लिंगड एंड क्रिस्टल. आई थिंक दिस इज़ एटलीस्ट 4 kilos दिस गाउन वेज टुडे. बहुत ज़्यादा भारी है. इट्स बाय स्वप्निल शिंदे एंड मुझे बस लगा कि आज ग्लैमर स्टाइल अवार्ड्स है तो फुल्ली ग्लैमरस बन के आना चाहिए. थैंक यू. जी क्रेज बढ़ चुका है लुका छुपी का. फोटो आज रिलीज हुआ है तो क्या कहना है मेरा? मेरा ये कहना है कि मैं बहुत बहुत ज़्यादा खुश हूँ, बहुत एक्साइटेड हूँ. एक एक वाइब है जो फिल्म की बहुत अच्छी सब लोगों को आ रही है. ट्रेलर के साथ, जब से ट्रेलर आया है उसके साथ साथ जो भी गाने आ रहे हैं, सॉन्ग्स आ रहे हैं,
पहले पोस्टर लगवा दो आया, फिर कोका कोला आया, वो मेजर हिट हुआ है, एंड नाउ फोटो आज बहुत बड़ा रिएक्शन आया है फोटो को, उसके वीडियो को, उसके गाने को, तो एंड वैलेंटाइंस वीक है तो उस टाइम पे एक ऐसा रोमांटिक वैलेंटाइंस एंथम आया है, सो आई एम रियली हैप्पी, रियली हैप्पी। मैं आज कॉलेज में लॉन्च करने के लिए गया था फोटो को, एंड आई वाज रियली रियली हैप्पी। आई मीन जो रिएक्शन वहाँ पे मिला, सब यंगस्टर्स, सब लोग रोमांस के माहौल में थे फोटो के साथ, और सब लोग फोटो खिंचवा रहे थे साथ में, एंड एंड आई मीन इट्स बीन एन अमेजिंग अमेजिंग डे टुडे विथ फोटो गेटिंग लॉन्च्ड। आज क्या डे है? हग डे। हाँ, बिलीव करता हूँ कौन से एक्टर को हग करने में? मैं बिलीव करता हूँ सब एक्टर्स को मैं हग करना चाहूँगा हग डे पे। हालांकि एक पर्टिकुलर नेम, अगर मुझे किसी को हग करना हुआ एक्टर्स में, फीमेल ऑप्शन है कोई? मैं सारा को हग करना चाहूँगा हग डे। हाँ, स्पेसिफिक प्लान मैं यार वैलेंटाइन नहीं है मेरे कोई अभी, तो मैं शायद किसी पार्टी में ही होऊंगा या फिर घर पे होऊंगा। जी रुक जा। हाँ, थैंक यू, हैप्पी न्यू ईयर। बहुत हो रहा है जी, बहुत एक्साइटेड। यस, बहुत बड़ी बात है। पहली बात, फिल्म फेयर, ऊपर से स्टाइल अवार्ड्स, इट्स अ बिग थिंग, और मैं हमेशा से यहाँ आता हूँ और सबसे मिलता हूँ स्टाइल्स के बारे में। यू नो, हर तरह से डिफरेंट काइंड ऑफ डिज़ाइनर्स के स्टाइल्स आते हैं, उनके लोग आते हैं, तो इट्स फन टू मीट ओवर हियर एवरीवन द इंडस्ट्री, एंड इट्स अ बिग सेलिब्रेशन फॉर ऑल ऑफ अस। थैंक यू सो मच, थैंक यू। आई एम वेयरिंग अ जेस, इट्स अ नॉर्मल थिंग। हाँ, मैं अभी पीएम मोदी के लिए शूट कर रहा हूँ, नरेंद्र मोदी, एंड उसके बाद मैंने कुछ एक नेटफ्लिक्स के लिए वेब सीरीज़ की है, और अमेजोन के लिए, जो बहुत जल्द आने वाली है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। हाय। हाँ, है ये मेरा नया लुक है। नहीं, वो बोटा है ना, मैंने वो गलत पहना हुआ है, तो उसको छुपाने के लिए किया है, वेलक्रो। बस पार्ट टू शुरू होने वाला है, शूटिंग अभी शुरू नहीं हुई है, तो जस्ट प्रेप मोड चल रहा है, तो उसकी ट्रेनिंग चल रही है। ऑलवेज यार, आई थिंक वी सी द बेस्ट इन एवरीवन, और सबका फैशन स्टेटमेंट बाहर निकल के आता है। इट्स एक्साइटिंग टाइम्स, एंड 2019 हैज जस्ट बिगन, सो आई एम वेरी हैप्पी जो चीज़ें हो रही हैं। जी, एक्चुअली मेरी स्टाइलिस्ट अनीशा गांधी ने पूरा स्टिच करवाया, तो इट्स ऑल हैंडमेड। नहीं, बिल्कुल नहीं यार, इतनी सारी डेटें मैं ऑलरेडी हैं। तो आई कांट, हाँ मतलब जनरली साल में, सो आई कांट। थैंक यू। कितना अच्छा लग रहा है आज, आज अरुण सामने बैठे हुए, एकदम सामने। हर साल एक्साइटेड। अब तभी आप देख सकते हो कितना एक्साइटमेंट है यहाँ पे, चिल्लम चिली हो रही है। हाँ, अरुण सामने बैठे हुए हैं, इसलिए गुरमीत इज वेयरिंग द कलर ऑफ द मंथ, वैलेंटाइंस डे है इस महीने, तो ही इज वेयरिंग रेड एंड आई एम वेयरिंग अ लैवेंडर, और हम लोग बहुत एक्साइटेड है डेफिनेटली, बिकॉज विथ ईच ईयर
हम लोग काफ़ी मेहनत भी कर रहे हैं विद स्टाइल एंड फैशन, सो डेफिनेटली वी आर वेरी एक्साइटेड. देखिए 14th को वैलेंटाइंस डे है, 15th को हमारी एनिवर्सरी है. हाँ 22nd को मेरा बर्थडे है, तो ये इस मंथ. हाँ मतलब फेब मतलब बहुत दिल के करीब है, तो ये सेलिब्रेशन चालू हो चुका है. अभी सरप्राइज है 14th के लिए, 15th के लिए, 22nd के लिए. अब धमाल होने वाला है, 14th आने तो देखो फिर. हाँ सरप्राइज सोचा है तो बता दो मुझे आज, नहीं आप बता दो. सरप्राइज सोचा तो अभी बता दे. वेरी गुड यार, आप भी बता रही हूँ, मतलब अभी बता रही हूँ, अभी मैं नहीं बता रही हूँ. वेल आई एम वेयरिंग सुनील मेहरा, और देख सकते हो वैलेंटाइंस डे आने वाला है, तो रेड कलर बहुत दिल के करीब होता है, तो पहन चुका हूँ रेड. और देवी का इसमें बहुत बड़ा हाथ है, हमेशा की तरह. मेरा कोई हाथ नहीं है, इज जस्ट वेयरिंग वॉट एवर ही वॉन्टेड टू वेयर. एंड आई एम वेयरिंग निकिता टंडन, एंड आई एम वेयरिंग अ वेरी लाइट ब्यूटिफुल लेवेंडर कलर, एंड आई एम जस्ट लविंग इट. थैंक यू. स्टार्ट तो होने दे मेरे भाई, स्टार्ट तो होने दे. अच्छा हाँ हाँ हाँ, सभी सभी है. थैंक यू. एक्साइटेड क्योंकि मेरे जैसे लोग जो ज़्यादातर सजते नहीं हैं उनको मौका मिलता है कुछ ना कुछ ट्राई करने का. तो वन ऑफ दोज इवेंट्स विच यू रियली लुक फॉरवर्ड टू एंड वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटिफुल प्लेसेस टू बी एट. थैंक यू. नरेंद्र कुमार जी के कपड़े मैंने पहने हुए हैं. हाँ और आई एम सो ऑनर्ड टू बी वेयरिंग देम. आई लव द वे ही इज एड्स, ही एड्स सम वर्क to his designs and मुझे बहुत पसंद आया उनका ये कलेक्शन. आई एम अ बिग फैन. हाँ कुछ है सरप्राइज, अभी मैं आपको बताऊँगा तो किम को मालूम चल जाए, क्योंकि वो देख लेंगे इंस्टाग्राम और ट्विटर पे, मेरा जवाब सुन लेंगे, सब प्लान की जो बात है. हाँ 2019 बाबा दे वांट टू आस्क अबाउट वैलेंटाइन्स इन योर प्लान. या वी हैव प्लान्स. सारा प्लान बता दूं क्या आपको? वेरी इंक्विजिटिव. सीक्रेट है, सीक्रेट सीक्रेट. वी हैव प्लान्स. हग दे, हग दे. अच्छा कहां से ढूंढा आपने ये? वो एड्रेस मुझे बताइए, मैं वहाँ जाना चाहूँगी. हग डे बना दिया आज आपने. है जेन्युइन. अच्छा तो आप हर्ष को हग दीजिए. आप आ जाओ, आइए, आप इधर आओ, आइए आइए, आप इधर आओ. नहीं नहीं आप आओ. सॉरी या आई एम कॉलिंग इन फॉर यू. हग डे, हैप्पी हग डे. Now, Kim? Kim ko Valentine's Day. Haan, so there are something some exciting things which are going on aur kuch action oriented cheeze hain jisko hum log shape karne ki koshish kar rahe hain. To ummeed hai ki ek dedh mahine mein kuch uska announcement ho payega aur people will be excited like how I am. Haan, ye look usse related hai aur director sahab ne demand kiya hai ki is tarah ka, क्योंकि कुछ एरियल शॉट्स वगैरह उसमें है, बाल उड़ेंगे तो अच्छा लगेगा, ऐसा उनका कहना है. आई एम जस्ट फॉलोइंग हिज ऑर्डर्स. थैंक यू. हेलो
हेलो नमस्ते कैसे हो आप? Well, I'm expecting to see many different kind of amazing styles, style statements. Yeah. Thank you. It's a Rocky-esque design and jewelry from Farah Khan Ali. Yes, and what I like about your dress is that it's very simple. Very like, you know, like simple yet very stylish, I would say. It's like not revealing but yet revealing, if you understand what I mean to say. Yeah? Just love myself a little bit more. I don't know, do you have any special plan? अब शादी शुदा हो क्या? नहीं अभी तक नहीं. गर्लफ्रेंड है? नो सॉरी आई एम इंटरफेयरिंग इन योर पर्सनल स्पेस. जी मेरे दो साउथ मूवीज आने वाला है जी. पेरिस पेरिस तमिल में और बटरफ्लाई कनाडा में. हाँ नहीं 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 क्वीन का रीमेक है जी. तो मैं लीसा हेडन का रोल पोर्ट्रे कर रही हूँ जी तमिल और कनाडा में. और मेरे तीन वेब सीरीज़ भी आने वाला है, एक नेटफ्लिक्स पे, एक अमेजोन प्राइम पे और एक ऑल्ट बालाजी में. सो यस आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर दैट एंड अनदर बॉलीवुड सॉन्ग एज वेल. यस सो थैंक यू टेक केयर एंड हैव अ ग्रेट वैलेंटाइंस डे. Hi. Hi. Very excited to see everyone dressed up and all glamorous. It's going to be a fun event, and a lot of people are going to be really dapper and beautiful, right? Like this one right here. really, really looking forward. And this one right here. So yeah, I love it. I think I'm watching people here on red carpet. Having some fan moments over here. Yeah, love it. Yeah. Sorry. You're beautiful. Oh, mine's by a friend of mine called Shimul Doshi. He's made this, so he gifted it to me with a poster release that we had yesterday. Ah. So he was very happy, and he gifted me this suit. Mine is who wore what when, and I love it. I think they really understand my style, and yeah, so I love their outfits. Sorry? Valentine's Day. We'll probably be working. We'll be working together. I mean, working is celebrating if you love what you do. Today? Heart day. Today is heart day. Acha, hug day. Hug day. Today is hug day. Yeah, so celebrating hug day. Yeah. That is it. Thank you. Okay, what's Valentine's Day wish? My wish? Or should I just wish them? Yeah, okay. So just want to wish all of you a very, very happy Valentine's Day. If you're... Hi. Okay, yeah. So wishing all of you a very, very happy Valentine's Day. Give more love than you get. Happy Valentine's Day. Oh wow, that's pretty deep. Huh? That's pretty deep. Thank you so much. Right here, like, at a house party. Very different, very different. She's got my phone also. Where's Asta? Sorry, hello. Hanji. Well, I'm looking for a lot of glamour and style, obviously. And I think it's going to be a fun-filled evening. Let's see who all the winners are going to be.
beautiful dress. As you know, I love black and white color. So instead of wearing black, I'm wearing white today. And of course, this dress is a bit dressy because it's all about glamour. So yes, thank you so much. What are we expecting tonight? I think a night full of glamour and style, and this doesn't happen, it happens once a year. So we're looking forward to meeting everybody and celebrating more style and fashion. Yeah, I think we're all here to celebrate each other and of course fashion. So we're all here to be together and, you know, just to be able to see trend kya hai, glamour kya hai, fashion kya hai. So yeah, we're really looking forward to the evening. We're also coming after 2 years, so looking forward. Thank you. Are you going to call me? A few seconds, my you. Hi. Hey, how are you? No, sorry. Huh? What are you saying? What are you saying? I think हमारा ये tuning अच्छी रहती है हमेशा बचपन से ऐसी रहा है साल अच्छा तो अच्छा ही जाता है साथ में एक साल I don't know what think, to say I think ज़िंदगी अच्छी है एक साथ so yeah it's not about the year it's about the life I think yeah oh नहीं नहीं यार no I think हम चाहते हैं एक दूसरे की popularity जाए yeah एक दूसरे की खुशी में अपनी खुशी होती है यार वैलेंटाइन डे पे सबके सब एक साथ होके नीति की शादी पे जा रहे हैं अभी कोई को नीति मोहन वेडिंग हैदराबाद में तो यार वहां पर प्यार बरसेगा सब जगह हां इट्स अ वैलेंटाइन वेडिंग हम तो होता रहता है क्या धमाका 2000 ऑफ कोर्स 2019 में आई एम शूटिंग फॉर बाला एंड ड्रीम गर्ल अभी खत्म की है मैंने तो ये दो हैं जो मैं शूट कर रहा हूँ तो बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं सो 2019 में इन कपल ऑफ वीक्स लुका छुपी इज रिलीजिंग एंड देन आफ्टर दैट आई विल बी इन जवरिया जो या Yeah, I'm wearing Amit Agarwal and I'm wearing Shantanu Nikhil. Yeah. Yeah. I'm expecting it to be a lot of fun, very stylish, very glamorous. This is the first time I'm attending it, so I'm very excited. वो आपको पता चलेंगे जब आएंगे नहीं बिल्कुल नहीं मैं घर पे बैठने वाली हूँ अपने नाना नानी के साथ मैं वैलेंटाइन डे स्पेंड करूँ यस थैंक यू सो मच थैंक यू हेलो हाय सॉरी शी इज वर्किंग हार्ड फॉर थिंग I'm expecting a glamorous and a stylish evening. Okay. And Valentine's Day season. Absolutely, my Valentine is going to come and surprise me. So. Huh? Any special stuff? Why should I tell you? That's between me and my Valentine. Sorry, aapka mic. Yes, lot of surprises coming. Wait and watch. 2019 is going to be an exciting year. It's going to be a busy year. Maine kaha 2019 bahut busy saal hai. So wait and watch. And yes, I'm excited about the IPL. Thank you. Wait.
A lot of glamour. A lot of glamour, of course. Beautiful, beautiful stars. Beautiful girls. Mera attire. This is a gown by Sara Al Abdullah. And yeah, black is my favorite color, so I chose it. Nothing. I think I'll just sleep. Yeah, that's it. Valentine's Day. Kya celebrate karoge? Every day is a Valentine's Day, no? Sorry. ये मैं आपको जल्दी बताऊं. एक्चुअली आज मैंने एक इंटरनेशनल डिज़ाइनर का क्रिएशन पहना है एंड इट्स फ्रॉम ला बुर्जुआसी. सो या आई एम वेरी हैप्पी टू वेयर इस कलेक्शन क्योंकि वो मेरे फेवरेट डिज़ाइनर हैं कुवैत से. नहीं एक्चुअली मैंने मानती हूँ कि सिर्फ वैलेंटाइंस डे पे लव सेलिब्रेट करना चाहिए. लव तो रोज सेलिब्रेट करना चाहिए. तो कुछ खास तो प्लानिंग नहीं है बट I believe love should be celebrated every day. Pardon me? Is it? Oh my god! No wonder people have been asking me for hugs. I didn't know. Thank you for telling me. मैं साउथ की फिल्में कर रही हूँ लाइक कांचना 3 जो एक बहुत बड़ी फ्रेंचाइज फिल्म है एंड ऑल्सो वाईकॉम 18 फिल्म विद इमरान हाशमी एंड ऋषि कपूर कर रही हूँ द बॉडी. मेरी हिंदी डेब्यू है जो कि सो आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट इट. थैंक यू सो मच. बाय. थैंक यू. कैसे हो? देखो ग्लैमर और स्टाइल मेरी लाइफ में बॉलीवुड की वजह से है. तो जब फिल्म फेयर जो कि बॉलीवुड का क्वीन फेस्टिवल है जब वहाँ पे ग्लैमर और स्टाइल होता है तो मैं फुल तैयार होके आती हूँ. सिर्फ 2.5 डेज लगते हैं तैयार होने में. उसके बाद हम आते हैं फ़ोटो वोटो खिंचवाते हैं और अंदर जाके इट्स अ रियली फन फंक्शन. सो आई थिंक सब एक्साइटेड रहते हैं. मेरी तरफ से तो वैलेंटाइंस डे के लिए बहुत प्लानिंग होती है लेकिन कोई मिलता ही नहीं है यार. I'm single. Find me. अभी कमिंग ईयर में काफ़ी कुछ आने वाला है. मैं आपको बहुत ही जल्द बताऊंगी. वेरी गुड. Of course, a lot of glitz and glamour, a lot of upping the style quotient, and I think it's always fun to be a part of Style Watch because everybody puts their best foot forward. So I'm looking forward to a nice evening. I have a Tamil release on 14th, so I'm just hoping that my Valentine's is filled with love from audience. सॉरी टुडेज हार्ड डे मुझे पता भी नहीं है. बताओ. बट आई बिलीव दैट एवरी डे इज अ डे दैट यू सेलिब्रेट लव. यू डोंट रियली नीड वन डे टू सेलिब्रेट लव. सो आई एम अ बिलीवर ऑफ दैट. थैंक यू. इट्स ग्लैमर. इट्स स्टाइल. आप एक लड़की से पूछ रहे हैं. ऑफ कोर्स वेरी वेरी एक्साइटेड. इट्स ऑलवेज अ थ्रिलिंग नाइट एंड इट्स ऑलवेज अ ब्यूटीफुल एंड ग्लैमरस नाइट. सो दिस इज अ ब्यूटीफुल गारमेंट जो कि स्वप्निल शिंदे ने बनाया है खासकर मेरे लिए. सॉरी स्वप्निल शिंदे ने बनाया है मेरे लिए खासकर. एंड
I've been styled by Lipakshi, who's fantastic, and I love Swapnil's work. If I tell you, how will I get my privacy? Thank you. Quite excited. मैं बहुत excited क्योंकि एक तो जो मैंने कपड़े पहने और जो लोगों ने कपड़े पहने काफ़ी फैशनेबल लग रहा है, बिल्कुल डिफरेंट. और फिल्म फेयर का जो अवार्ड सेरेमनीज होती है वो हमेशा संगीन होती है. इनफैक्ट बहुत सारे खूबसूरत चेहरे, बहुत सारे लोग और बहुत सारे ऐसे दोस्त मिलते हैं यहाँ पर, जहाँ पर अच्छी अच्छी बातें होती है. एंड गुड टाइम, गुड शो, सो एक्साइटेड. मैं शूट कर रहा हूँ यार, तो मेरा वैलेंटाइन, मेरी असली वैलेंटाइन जो कि कैमरा है उनके साथ ही होगा. सो या थैंक यू सो मच. I'm performing in Kochi, but Daniel and I will be together. So I'm taking her to Kochi. I invited 30,000 people. It's romantic, right? Why not? Kochi people. I'm performing there. But I think the best thing about Valentine's Day is just being together with somebody you love. So it's great. Any 2019 project? I have two Hindi films this year, two South films this year, and a TV show. So it's going to be a very busy year. I'm very excited. And shooting is done? I'm right in the middle of shooting my first South film called Rangila. And I came home just for this. Tell us a little about your attire. It's a very stylish and beautiful. Thank you. It's a beautiful gown. And the designer's name is... Oh my gosh. Hold on, I gotta look it up. Yeah, Corsivo. I'm going to look it up because I totally forgot. I'm gonna tell you right now. I'm so bad. It's Kutia and Mari. This is from Mary from Corsivo. Beautiful. Yeah, you're like, see you later. Right way.
They always do this award really well. So, looking forward to all the fashion. Thank you. It's by Shreya Som. Just loving the happy vibe that it has. The pretty frills. Love it. Oh, I think I'm shooting on Valentine's Day, and I love shooting on Valentine's Day. Nothing is happening. So Houseful ki shooting khatam ho gayi hai, and very soon announcements to come on for more Hindi films. Thank you. I'm good, how are you? Yes. I'm very, very excited. I've just come from another event, so I'm a little bit late, but I'm super excited to be here and very happy, very, very happy. So this color I did for a music video, so that's why I basically went this color, and I didn't feel like wearing a gown today, so I just wore a different look. Tell us a little about your music video. When is releasing? So mera music video ek to release ho gaya naye gaane ka, aur ek aur music video 2 weeks mein release hone wala hai. Wo kaisa hone wala hai? Wo India ka pehla vertical music video hone wala hai, and it's more of me in it, and there's no storyline, so that should be fun. My sister. Hello. Her name is Advaitesha. Very excited. देखते कैसे चलता है पर अभी के लिए नहीं. My favorite, she's a better. Who's your favorite actor? Deepika Padukone. Yeah, my favorite is Deepika also. Yeah, Deepika is my favorite. And you know, romantic day is Valentine's Day is just a corner. I do not have any plans. Maybe I'll be working. Oh, Valentine's Day, sorry, I'm in Nepal. I'm performing in Nepal. And yes, I'm very much single. Yeah, I'm single. And I love it. Focusing on my music and my work. Thank you so much. Thank you. अंदर धड़ाधड़ अवार्ड्स पे अवार्ड्स बट रहे हैं काफ़ी फास्ट हो रही है प्रोसीडिंग्स एंड फैशनेबल पीपल आर बीइंग अवार्डेड ऐसे मौक़ों पे मैं ज़्यादा नर्वस होती हूँ क्योंकि फैशन पे हमेशा इतनी स्क्रूटनी रहती है क्या पहना है मेकअप कैसा है नाखून कैसे हैं वगैरह वगैरह थैंक यू ब्लैक इज़ स्टेपल आई थिंक फैशनेबल होता है ब्लैक I'm wearing Zara Omrigar and embellishment है थोड़ा सा net है glamorous अब मुझे जाने दो क्यों right मैं आपके सामने बिल्कुल right right मैं आपके सामने
फिल्म फेयर के साथ बहुत पुराना रिश्ता है. राइट फ्रॉम माई फर्स्ट अवार्ड आई थिंक फिल्म फेयर से मिला है मुझे बेस्ट डेब्यूटांट का. तो डेफिनेटली एक्साइटेड होती हूँ. हर बार आने की कोशिश करती हूँ, कभी कभार मिस हो जाता है, लेकिन आज तो बहुत ही अमेजिंग किस्सा हुआ. ऑलमोस्ट हिडन, ऑलमोस्ट मिस्ड एंड आई हैव लैंडेड अप बिकॉज जनरली आई रीच वेरी अर्ली. सो वी हैड अ लिटिल बिट ऑफ अ वार्डरोब मैलफंक्शन एंड देन हैड टू चेंज समथिंग लास्ट मिनट एंड आई हैड टू कम. या थैंक यू. वेल इट्स अ रॉकी एस आउटफिट. माय बेस्ट फ्रेंड मेरा भाई है एंड रेड इज़ माय फेवरेट कलर. आई लव गोल्ड, गोल्ड इज़ ग्लैम एंड आई थॉट इट्स अ गुड ओकेशन टू वेयर अ वेरी ग्लैमरस कॉम्बिनेशन ऑफ रेड एंड गोल्ड. रेड कलर है आपका एंड वैलेंटाइन डे सीजन भी चल रहा है जी, प्यार का वो सीजन. या कुछ स्पेसिफिक प्लानिंग होती है आशा जी की तरफ से? देखिए बहुत स्पेसिफिक प्लानिंग होती है. एक तो हस्बैंड को मिस कर रही हूँ, आज बीमार हो गए तो आ नहीं सके. हाँ तो हम लोग तो हमारा तो एवरी डे चलता है वैलेंटाइंस डे. प्लानिंग तो है, वो आपको अभी नहीं बता सकती क्योंकि वो सरप्राइज़ है करण के लिए. तो हाँ छोटी छोटी प्लानिंग तो होती रहती है. सोशल मीडिया पर अगर आप कितना एक्टिव रहती हैं, लोग ऐसा कहते हैं कि इन दिनों क्या आप मीडिया से दूरियाँ बना रखी हैं? नहीं एक्चुअली लास्ट 4 months हैव बीन वेरी टफ ऑन माई फैमिली. माई फादर वॉज नॉट वेल, सो डेफिनेटली मेरे लिए फैमिली प्रायोरिटी है. तो इसलिए मैं और करण कहीं गए नहीं, हम लोग पापा के साथ ही थे हमेशा. एंड थैंकफुली नाउ माई फादर इज़ रियली वेल. यस एब्सोल्युटली यस यस. वेल अभी आदत की शूटिंग कम्प्लीट नहीं हुई है. हम लोग मार्च में वी आर स्टार्टिंग अगैन एंड दैट्स समथिंग दैट आई नीड टू फिनिश फर्स्ट. और 4 months आई हैव एक्चुअली डन नथिंग बट लुक्ड आफ्टर माई डैड. तो मैं अभी वही फोकस कर रही हूँ, बैक कमिंग आउट एंड फोकसिंग ऑन वर्क नाउ. या यस नो प्रॉब्लम. Very now. हम हमेशा बहुत एक्साइटेड हैं क्योंकि यू गेट टू ड्रेस अप, यू गेट टू लुक गुड, सो दैट्स ऑलवेज एक्साइटिंग. एंड ऑब्वियसली यू सी इनटू द कैमरा. ओके सॉरी, लेट्स गो अगेन. मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि आई ऑलवेज गेट टू ड्रेस अप व्हेन आई कम फॉर दिस काइंड ऑफ इवेंट्स एंड दैट्स समथिंग आई लव. एंड ऑल्सो आई एम गोना गेट टू सी हु ऑल इज विनिंग अवार्ड्स टुनाइट, सो दैट्स एक्साइटिंग. मैं अपने कैरेक्टर के बारे में ज़्यादा नहीं बता सकती क्योंकि दैट्स स्टिल गेटिंग डेवलप बिकॉज यू नो इन Z5 इट्स नॉट लाइक ऑन नेटफ्लिक्स वेयर यू कैन बिंज वॉच. सो वी हैव एपिसोड्स कमिंग आउट ईच वीक. सो इफ आई टेल यू अबाउट माई कैरेक्टर नाउ यू जस्ट इट्स जस्ट स्पॉइलर अलर्ट. I have no planning. I don't think I'm going to celebrate Valentine's Day. Single? Gee, I'm single, yeah. Unfortunately. Okay. I just wish everyone who is watching that if they are in a relationship or if they love someone, that they get to spend Valentine's Day together with the person they love and just spend time, man. That's all that is. Thank you, thank you, thank you very much. Thanks.
well. It was a lovely, pleasant surprise. It's the trailblazer of the year. So I think it feels wonderful. जब पहले तो we used to look forward to film fair कि हमें best actress का award मिलने का मौका मिलता था. Now I've got a style and glamour award from film fair. So just would like to thank them so much for appreciating my style. Thank you.